क्या आपने कभी अंतरिक्ष की असली आवाज सुनी है? आज हम आपको सुनाने वाले हैं इंटरस्टेलर स्पेस और शनि ग्रह और उसके चंद्रमाओं की अनसुनी ध्वनियां। ये कोई कल्पना नहीं बल्कि नासा द्वारा रिकॉर्ड की गई असली आवाजें हैं। ऐसे ही और भी चौंकाने वाली जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।